टाइमिंग चेन की आवाज़ है। बंद करो, खोलो ये चैन जब बटका खोलो ना, पहले इसको टाइट करके देखते हैं, इसको सेट करने की कोशिश करते हैं। हो गया तो ठीक है, नहीं तो चैन नहीं हटा। ये चैन ढीला है जी, इसको टाइट करेंगे। आगे करो जी, लाइट भी दिखाओ, वीडियो भी सही बनाओ। ये स्टार्ट करो, इधर चेक करो, फिर थोड़ा सा और कर लो, एक दांता और खुल जाए। अब इधर स्टार्ट करो, स्टार्ट करो भाई, स्टार्ट करो। ये गाड़ी की टाइमिंग चैन सेट हो रही है, अब सेट हो रही है, बिल्कुल फिट हो रही है। ये चैन में आवाज़ थी, इसको थोड़ा सा टाइट किया, अल्हम्दुलिल्लाह इंजन भी स्मूथ हो गया। देखो ना, बिल्कुल। आप बताएं इस आवाज़ के लिए। और ठीक है, उस्ताद ने बहुत अच्छा काम किया हुआ है। पहले गाड़ी बहुत बुरी तरह आवाज़ कर रहा था, अभी माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है। आप ट्यूनिंग भी कर दें मुकम्मल, सारा मुकम्मल ट्यूनिंग भी कर। चल जनाब, ओके करो जनाब।